हाय गाइस, माय फर्स्ट ब्लॉग। आप लोगों का स्वागत है माय फर्स्ट ब्लॉग में। तो आज की ब्लॉग का शुरुआत होता है हमारे गांव का बारिश से। आप लोगों को दिखाऊंगा हमारे गांव में बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से कैसा हो गया है। तो लगे रहिए हमारे ब्लॉग में, और अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। ओके। देखिए गाइस, कुछ इस तरह से दिखाई देता है हमारे गांव का नेचुरल व्यू। जो खेत पूरी तरह से बारिश की वजह से एक नदी की तरह भर चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, ये गाइस एक पानी का सुंदर सा फुहारा जा रहा है, जो कि इस वजह से तेजी से बह रहा है। ये देखिए गाइस, बहुत सुंदर तरीके से यहाँ से जा रहा है। देखिए गाइस, बारिश की वजह से कुछ इस तालाब में पानी दिखाई दे रहा है। ये देखिए और यह ससुरी, खेत जो कि पूरी तरह से भर चुका है, हमारा गांव ऐसा लग रहा है कोई कि देखे आज नहीं पूरा तो गांव डूब ही जाएगा। आप आगे ब्लॉग में बने रहिए, आपको और ऐसी बेहतरीन दिखाते हैं। देखिए गाइस, ये सुंदर से व्यू देखिए गाइस, जो कुछ इस तरह से पुल के नीचे पानी जा बह रहा है। देखिए कितना अच्छा फुहारा जा रहा है। पुल पूरी तरह से गिरने पर है। देखिए, ये छोटा जो इसके ऊपर पानी बहा है। ये देखिए गाइस, पूरी पूरी चुकी है, पानी में डूब चुका है कुछ इस तरह से। आप देख सकते हैं पूरा पानी हो चुका है सभी तरह। ये सुंदर व्यू देखिए गाइस, कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। लोग में बने रहिए और दिखाते हैं आपको। ये देखिए गाइस, कितना बेहतरीन दिखाई दे रहा है। एक छोटे से कुएं से ऊपर पानी जा रहा है। देखिए गाइस, कितना बड़ा पानी ये पूरी तरह पहुंच चुका है। देख सकते हैं कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। ये पूरी तरह से मंदिर बहुत सुंदर व्यू दिखाई दे रहा है। अरे भाई साहब, देखा एक पुलिया है। पूरे बारिश होने की वजह से कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है हमारा गांव। पूरा पानी पानी सभी तरफ। ये देखिए व्यूज कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। देखिए गाइस, कुछ इस तरह से
नेचुरल व्यू दिखाई दे रहा है सुंदर सा सभी तरफ पुराना।